रिमज के चाह दा चाह पेटी लावा मिंट मार क्या हाल है ठीक हो करीब के जी अदा केड़ा आम है साजिद भाई ये सिंधड़ी आम है अदा सिंधड़ी आम है यार सिंधड़ी आम है हां वाह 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 पो मेरे प्यो ये किरे ना मेरे पक्के आम किसे यार वन किरे ना मेरे करे मत पा इन्हें को किसे पा मेरे पक्के एक पास एक जना बैठे यार खौसी भाई बुढ़ा बंदा है ना खावे क्या मैं एक ही खाने खाता जाना आओ इको ये अब भाई कुछ खावा दे सारा तू खाती है नहीं बोले दाम खा गई चल मैं के जा किता खाता हां एक क्या एक पक्का पर ठंडा पिया में नहीं खावा देता खावा यार मैं सोच रहा क्यों सोच खत की दे बात जो खत की दे क्यों नहीं तभी से खत जो की दे चकरा वही ना है क्या सवेरे का मां सुनने वाला एक काम भी नहीं सही का पक्का में भाई यार बुढ़ा बंदा है को कोई ना क्या कर सके मैं कोई यार कह नहीं का मेरे हाथ से कोई कह नहीं आया मैं के खावे करी मैं तू खदवा में से यार वो खत की जैसी है भाई अनवर लटोर है करी मैं अनवर लटोर है उड़े बला उछले में क्यों मेरे ओ किने का गट्टू ने मुंह साट है किने का गट्टू ने मुंह साट ये तक मरे ने करी बाज का ये तक मारन चाहने तक
नहीं कहीं आता झल चीनी बच्चे मैं एक में गलती की है भाई अच्छा भाग कर दे भाग हां तो तू भाग कर दे मुंडे रखता खड़ा था अच्छा हां भला खड़ी खड़ी मैं बताऊं हां उड़ो थी हट ले हां बना मेरा हां फटिया गलती की थी को वाल गलती सब अंदरो हां अंदर गलती की थी ने सारे आप जरा कच्चे आम चाहता नहीं वो खास की दई कच्चे आम भाईवाल नहीं क्या तू मैं भाईवाल नहीं मीठी में एता विवाह नहीं तुम अबे ना कोई विवाह कर में तुम यार अक्कल कर बडाए को आम खावड़े कोई आप ही नहीं खावे जेरा बात बारे अच्छा पा वाला खा वाला तू वाला कच्चे आम खावे ना चले पक पान बाद खावी भाई यार छोटे खावड़े साजद खावड़े मैं गरीब है खावड़े गरीब मरे गरीब है खावा नहीं ना कोई यार खावड़े भाई साजद खावड़े एम पे ना मैं हां मैं खा तू खा खा मारे चक मार एक मार वो खास की दे मार अक्कल कर भाई क्या है साजद खावड़े भाई गरीब को गरीब आम खंडन पीछे कच्चे भाज में पीछे ठीक है काम करवाना बैठे यार काम करवाना बेटा मैं को मैं तो वेना चाहिए मैं को ना आप खावाने अदा अपना आम बचाई वना अपना हिसाब पे ना माय को आम बदेसा माय को इन जाम बदेसा याद करे थे यारी नहीं होती बड़ा तेरे वो खंदा पे अंबली ना खावे मालिक ना खावे ना असा जोगी खा दिए कम अरे भाई का नहीं लगा अंबा को फेरा मार के रहो अंबली ना छिलोड़ दे भी आवे चाहिए मन बोल वो कामी ये वाला तो ना कामी हम ये देखा अंधा थिया वदे की जरा कुछ छिलोड़ा ने वो खागा कीमती आम बे भाई यार की कुछ चुनिया था देख चार कर बैठ हां मिनट मारा कर यार काम दे टाइम का मैं चावा वो पेटे सारे चाहिए 15-16 जने ला जाने की जाता चाहिए पंजा पेटी वाला थे छोरा के दिन चवाइया तिखे आदा लटोरे 60 पेटी ला थे वो चावा तिखा थी अन्य अंदर सुबह जा
अरे मैं मठा ही बहुए दा पता नहीं चक्कर क्या सारा दे आम चरदा रह गई अज्जा नहीं सोचते बेटे लंघन बेटे की वे ना खावा अब तो क्या है हां ए आम भाई खंदा ही किलो दा ना बस सही हुन उठी पेटी रखा उठी रिमाज के चाह दा चाह पेटी लावा मिनट मार चल ठीक हो चाह करी भाई नहीं पूरे